नेकी प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। नेकी आपको अचानक किसी ने कॉल की है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। नेकी प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं नेकी? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने अपना प्यारा सा नाम कमेंट बॉक्स में मुझे बताया और मैं आज की इस वीडियो में आपके लिए रिंगटोन लेकर आया। तो नेकी नाम के स्पेलिंग दरअसल ये थे NIKAI, बिल्कुल दुरुस्त स्पेलिंग थे नेकी नाम के। अगर आप अपने नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हैं नेकी नाम की रिंगटोन की तरह, तो जल्दी से आप नमी कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट बता दें।